हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल उत्तर प्रदेश। अगर आप भी यूज करते हैं Realme P4 5G या Realme P4 Pro 5G और आपके फ़ोन में कोई भी वॉल्यूम प्रॉब्लम है, साउंड प्रॉब्लम है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। गाइस सबसे पहले काम होगा आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आ जाना है। फ़ोन के सेटिंग्स में आने के बाद आपकी स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस मिलता है। हल्का सा नीचे आइएगा, साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करिएगा। साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे मीडिया का वॉल्यूम वगैरह आप एडजस्ट कर सकते हैं। नीचे आइएगा, अगर आपके फ़ोन में रियल साउंड टेक्नोलॉजी है तो आप इस पर क्लिक करके यहाँ पे जो स्मार्ट का ऑप्शन होगा उस पर क्लिक कर दीजिएगा। अगर ये ऑप्शन नहीं है तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप बताएंगे सभी के फ़ोन में ये ऑप्शन है और सभी को यही काम करना है। सबसे ऊपर सेटिंग में सर्च बार है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लिखना मोनो मोनो लिख के सर्च करेंगे, मोनो ऑडियो नाम से ऑप्शन मिल जाएगा। आप मोनो ऑडियो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। मोनो ऑडियो पे क्लिक करने के बाद मोनो ऑडियो का ऑप्शन आपके फ़ोन में बंद होगा तो आप इसको ऑन कर दीजिएगा। इसको ऑन करने के बाद जो नीचे ऑडियो बैलेंस इसको राइट साइड करेंगे या लेफ्ट साइड करेंगे या सेंटर में, मतलब ये कैसे पता चलेगा। आप कोई म्यूजिक पहले चलाइए अपने फ़ोन में, देखिए आपको लेफ्ट में, राइट में या सेंटर में करने पे आपको बढ़िया साउंड जहाँ पे मिल रहा है वहीं करके छोड़ दीजिए। साउंड प्रॉब्लम सारी आपकी सॉल्व हो जाएगी।